बात करते हैं हनी टच सिरप की, जो डाबर कंपनी की बनाई हुई सिरप है। छोटों बच्चों में कितना दें और बड़े कितना लें। यह सिरप विदाउट अल्कोहल बेस्ड और पूर्णतः आयुर्वेदिक है। यह बच्चे और बड़े सभी में खांसी और गले के इन्फेक्शन में सबसे फ़ायदेमंद और सुरक्षित है। इसे 5 से 12 साल वाले 5 ml और उससे बड़े सभी 10 ml सिरप दिन में 3 बार लें। इंग्रेडिएंट की बात करें, तुलसी, हनी, मुलेठी, सूंठी, बनफशा से ये बनाई हुई सिरप है।